एसआरके के द्वारा यहाँ समूह लग्न का आयोजन किया गया है हमारे समूह लग्न हमारी कंपनी का जो स्टाफ मेंबर है और स्टाफ मेंबर में भी कौन तो जिसका हमारे वहाँ काम करे ऐसा युवा वर्ग भी होते हैं और कहीं जो पुराने हैं तो उनका बेटा बेटी भी हो सकता है मगर जो रामकृष्ण कंपनी के साथ जुड़ा हुआ है स्टाफ मेंबर वो हमारा फैमिली मेंबर हम बोलते हैं उनका परिवार का ये सब शादी है उसमें आज नव जुड़ा है क्योंकि हमने लास्ट 20 साल से कर रहे हैं तो ये आज उनके हिसाब से ये आज एटी फोर नव युगल का समूह लग्न का आयोजन किया इस बार की थीम क्या थी समूह लग्न की समूह लग्न की थीम क्या थी इस बार की ये, ये बार समूह लग्न में हमने बोला था के अयोध्या में हमारे श्री राम आ गए हैं तो उनका जो वातावरण पूरा भारत में पूरा विश्व में बना हुआ है वो टिका रहे आगे बढ़े इसलिए हमने नवयुगल को बोला था किसी को कंपलसरी नहीं है मगर अगर किसी को अनुकूल है तो आप राम सीता का वेश धारण करके आएंगे तो ये वातावरण अच्छा बनेगा और राम का सबको भाव बढ़ेगा तो कहीं वरघोड़िया राम सीता का देश पहन के आए आज नो अमर एस कंपनी नो दसमो समूह लखनोत्सव मोटा वराछा गोपीन गाम जो जगह है चौरियासी नव युगल आज लग्न थवा जाए

અને અમે એવી મહેનત કરી અને આજે તમે જોઈશો તો 84 લગ્ન જે થવા જઈ રહ્યા છે એમાં તમને બધી જ રામ ભગવાનની થીમ દેખાશે ઘણા કન્યા અને વરરાજા પણ રામ અને સીતાના જે વસ્ત્રો જે પરિધાન ધારણ એ કારણ કરીને અહીં આવ્યા છે આજના આ 10 માં સમુહ લગનોમાં જે પાડવા જઈ રહ્યા છે દરેક નવ દંપતીઓને એમનું જીવન નિરોગી અને સુખમય રહે એવી ભગવાનને પ્રાર્થના કરીશ